अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीब शफ़क़त और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। आवाज़ को ट्रैवल करने के लिए किसी मीडियम की ज़रूरत होती है। सॉलिड जगह पर इसकी रफ्तार सबसे तेज़, लिक्विड पर उससे कम और गैसेस में सबसे कम होती है। साउंड ऐसी जगह में जहां वैक्यूम हो और वहां कोई मैटर या मादा मौजूद ना हो, इसमें सफ़र नहीं कर सकती। लेकिन विजिबल लाइट और दूसरी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस ऐसा कर सकती हैं। मसलन रेडियो वेव्स को हम मोबाइल और रेडियो कम्युनिकेशन के लिए, ब्रॉडकास्टिंग, रडार, वायरलेस कम्युनिकेशन और नेविगेशन सिस्टम के लिए इस्तेमाल करते हैं। हमारे इंसानी कान मौसूल होने वाली वाइब्रेशंस को हमारे दिमाग तक पहुंचाते हैं और दिमाग इसे ट्रांसलेट करके बताता है कि ये किस चीज़ की आवाज़ है। खला की डेंसिटी या मास एक हाइड्रोजन एटम पर क्यूबिक मीटर है, जो कि ना होने के बराबर है, और इसीलिए यहाँ साउंड वेव्स ट्रेवल नहीं कर सकती। लेकिन अगर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वाइब्रेशंस की बात करें तो स्पेस जिंदा महसूस होती है, जिसकी अपनी एक मखसूस आवाज़ है। लेकिन क्या इंसान उसे सुन भी सकते हैं? जी हाँ, ऐसा मुमकिन है और आज की वीडियो में आप उन्हें सुनेंगे भी। चाहे स्पेस खाली है, लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि इसकी कोई आवाज़ नहीं है। तमाम एस्ट्रोनॉमिकल बॉडीज़ यानी खला में मौजूद तमाम ऑब्जेक्ट्स, मसलन सितारे और सियारे वगैरह, अपनी पावरफुल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स की वजह से एक खास किस्म की रेडियो वेव्स खारिज करते हैं। टेलीस्कोप, जिसे इंटरफेरोमीटर कहते हैं, जो कई मिरर्स और रेडियो पैनल स्कोप एंटीना पर मुश्तमिल होती है, इन रेडियो वेव्स को हासिल करता है। या फिर इंसान के खला में भेजे गए स्पेस प्रोब्स, मसलन वॉयेजर और हाकाई, इन रेडियो वेव्स को मौसूल करते हैं, जिन्हें हमारे इंसानी कान नहीं सुन सकते। लिहाजा वो इसे 20 से 20,000 हर्ट्ज फ्रिक्वेंसी में कन्वर्ट करके ज़मीन पर भेजते हैं ताकि हमारे इंसानी कान इसे सुन सकें। इसी तकनीक के ज़रिए खला में मौजूद बड़ी बड़ी एस्ट्रोनॉमिकल बॉडीज़ की आवाज़ें हम इंसान सुन सकते हैं। अगर आप इन्हें सुनना चाहते हैं तो बेहतर है कि आप पहले हेडफोन्स लगा लें ताकि इन्हें बेहतर तौर पर सुन सकें।
नासा के मुताबिक इनका अपोलो 10 मिशन जो चांद के लिए रवाना हुआ और 8 दिन 3 मिनट 23 सेकंड तक जारी रहा। इसके बारे में कहा जाता है कि इसने चांद की सतह पर कदम तो ना रखा, लेकिन इसके गिर्द चक्कर लगाकर तमाम इंफॉर्मेशन इकट्ठी करता रहा। इसने चांद के स्याह हिस्से पर यानी डार्क साइड पर कुछ अजीबोगरीब आवाजों को सुना और इन्हें एलियंस के सिग्नल का नाम दिया गया। पहली बात तो यह है कि हम सब जानते हैं कि मून लैंडिंग जो नासा के मुताबिक अपोलो 10 की वापसी के बाद अपोलो 11 मिशन पर किया गया, इस खिलौने पर बैठकर मुकम्मल किया गया जिसे ल्यूनर एक्सकर्शन मॉड्यूल कहते हैं। और जानबूझकर एलियन से मिलने वाले सिग्नल का बहाना किया गया ताकि लोगों की डिस्कशन में आया जा सके। लेकिन चांद पर जाने की टेक्नोलॉजी ना तो इंसान के पास 1960 में थी और ना ही आज मौजूद है, तो फिर चांद के डार्क साइड पर एलियंस के सिग्नल मिलने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। और ना ही इस वक्त इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स को महसूस करने वाले कोई स्पेस प्रोब खला में मौजूद थे। स्पेस में मौजूद इन बड़े बड़े ऑब्जेक्ट्स का इंसानी समाअत के काबिल आवाजें खारिज ना करना एक मसलियत की वजह से है, क्योंकि ये एक कॉमन सेंस की बात है कि जितना बड़ा ऑब्जेक्ट होगा उसकी आवाज की शिद्दत भी उतनी ज्यादा होगी। अगर ऐसा होता तो हमारी अपनी जमीन की आवाज बेहद शदीद होती और नाकाबिले बर्दाश्त भी। चलें इसे भी छोड़ें, हमारे सूरज की मिसाल ले लें जो हमारी जमीन से साइज में 10 लाख गुना बड़ा है और चाहे जमीन से एक खास फासले पर है, लेकिन फिर भी इसकी आवाज इतनी ज्यादा होती कि इंसानी कानों को बहरा कर देती, जो ये साबित करता है कि इस दुनिया को बनाने वाले ने इस पूरी कायनात को इंसानों के रहने के लिए एक परफेक्ट माहौल बनाकर दिया। हाल ही में नासा के एक प्रोब के सानी ने जो जुपिटर के पास उड़ रहा था, इसने कुछ अजीब रेडियो वेव्स को सुना और ये खबर आजकल पूरी दुनिया में ट्रेंडिंग में है, क्योंकि इसे भी एलियंस की तरफ से मिलने वाला कोई पैगाम बना दिया गया। तो दोस्तों, आपको इन सियारों में से सबसे अच्छी आवाज किसकी लगी और क्यों, मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और ये भी कि मजीद स्पेस के मुतालिक वीडियोस होनी चाहिए या नहीं। मुझे उम्मीद है कि आज की यह वीडियो आपके लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होगी और आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ भी इस इन्फॉर्मेशन को ज़रूर शेयर कीजिए। मजीद इस तरह की वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। मेरा नाम है हसीब शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। मैं मिलूंगा आपसे एक नई इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अल्लाह हाफिज़।